यामाहा MGP 32X, क्या आपको पता है ये मिक्सर एनालॉग है पर अंदर से बिल्कुल डिजिटल जैसा दिमाग रखता है। आज बात करेंगे यामाहा MGP 32X प्रीमियम हाइब्रिड मिक्सर की हाइब्रिड डिजाइन। इसमें आपको एनालॉग मिक्सर की वार्मथ और दुकान स्लैश स्टेज पे डायरेक्ट हाथ से नॉब्स घुमाने का मजा मिलता है, पर नॉब्स घुमाने का मजा मिलता है, पर इसके अंदर पावरफुल डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग दिया गया है। स्टूडियो ग्रेड डीप री प्रीएम्प्स, इसमें यामाहा के प्रीमियम क्लास है डीप री माइक प्रीएम्प्स हैं, जो वोकल्स और इंस्ट्रूमेंट्स को बहुत ही हैवी, क्लियर और नेचुरल बेस के साथ कैपेबिलिटी देते हैं। एक्सप्रेसिव EQ, इसका इक्वलाइजर पुराने विंटेज एनालॉग